हेलो फ्रेंड्स, कैसे हैं आप सब। हमारे यूट्यूब चैनल हेल्थ की दुनिया में आपका स्वागत है। फ्रेंड्स, आज आप मेरे हाथ में खाली पैन देख रहे होंगे और आप सोच रहे होंगे कि आज आपके लिए मैं क्या लेकर आई हूँ। फ्रेंड्स, आज मैं आपको बनाना सिखाऊंगी एक बेहद ही आसान और बहुत ही इफ़ेक्टिव काढ़ा, जो कि सर्दियों में आप इस्तेमाल कर सकते हैं अपने घर में, अपने बच्चों के लिए या खुद के लिए भी। अगर सर्दी हो गई है, ज़ुकाम की दिक्कत हो गई है, तो कैसे आप एक दो बार इस काढ़े को पियेंगे तो आप बिल्कुल, आपको उसमें बहुत आराम मिलेगा। आपको ज़्यादा दवा लेने की भी ज़रूरत नहीं पड़ेगी। तो चलिए फ्रेंड्स, मैं इसको बनाना शुरू करती हूँ। साथ के साथ मैं आपको उसको बताऊँगी कि क्या क्या इसके प्रिकॉशंस आपको लेने हैं। फिर सबसे पहले ये 1 गिलास मैंने लगभग पानी डाला है। हम तो गैस को हम ऑन कर देंगे। गैस को आपको पूरे टाइम लो फ्लेम पे ही रखना है, धीमी आंच पर ही हमें इन चीज़ों को पकने देना है, ताकि इसका असर पूरी तरह से हमारे जो काढ़े में है वो आ जाए। तो ये देखिए फ्रेंड्स, जो चीज़ें हैं जो इसमें डालनी है, ये है फ्रेंड्स तुलसी के पत्ते। 7 तुलसी के पत्ते मैंने यहाँ पर लिए हैं। अच्छी तरह से मैंने इनको वॉश कर लिया है। और ये है साथ ही काली मिर्च मैंने यहाँ पर ली है। साबुत काली मिर्च आपको लेनी है। हल्का सा मैंने इसको चकले बेलने पर हल्का सा पीस लिया था, ताकि जो असर है वो पूरी तरह से हमारे काढ़े में आ जाए। तो ये दोनों चीज़ें सबसे पहले मैं इसमें डाल दूँगी। फिर से अगर आपके पास बाई चांस साबुत काली मिर्च नहीं है, आप चाहें तो पिसी हुई काली मिर्च भी डाल सकते हैं, लेकिन उससे ये होगा कि उससे एक तो काढ़ा ज़्यादा तीखा बनेगा, पीने में आपको दिक्कत रहेगी। साथ ही वो जब आप उसको छानेंगे इन चीज़ों को, तो वो भी साथ छन कर आ जाएगा, जिससे आप पी नहीं पाएंगे। इसलिए बेस्ट है कि साथ काली मिर्च के आप इसमें साबुत डालिएगा, हल्का सा इसको पीस लीजिए। या फिर अगर आप पिसी हुई डालना चाहते हैं तो आप 1/3 टेबल स्पून इसमें पिसी हुई काली मिर्च डाल सकते हैं। साथ ही फ्रेंड्स, एक और चीज़ मुझे इसमें डालनी है, वो ये अदरक के टुकड़े हैं। अदरक बहुत अच्छा एक एंटीबायोटिक है। अगर आपको किसी भी तरह की एलर्जी है, जैसे कई बार ऐसा होता है कि नाक एकदम से बहने लग जाता है, या फिर नाक का पानी निकलना नहीं बंद होता है, बार बार छींकें आती हैं, एलर्जिक सा रिएक्शन हो जाता है, उसमें ये बहुत कारगर है। अगर आपको नाक से पानी आ रहा है और आपको बहुत ज़्यादा दिक्कत हो रही है, दवाई भी असर नहीं कर रही है, सिर्फ एक बार ये काढ़ा पीजिए और आपको आश्चर्यजनक इसमें लाभ मिल सकते हैं। तो ये तीनों चीज़ों को हमें अभी इस टाइम पे 3 चीज़ें ही डालनी है। इनको एक बार हम अच्छी तरह से पकने देंगे। और ये काढ़ा फ्रेंड्स आपको इतना पकाना है कि ये ऑलमोस्ट आधा हो जाए, वहाँ उतने तक आपको इसको पकाना है। और धीमी आंच, ध्यान रखिएगा, धीमी आंच पर ही पकाना है। बड़े भी इसको ले सकते हैं, बच्चे भी इसको ले सकते हैं। क्वांटिटी आप बच्चों की एज के हिसाब से कम कर दीजिए, क्योंकि ये तीखा होता है तो बच्चे आसानी से कई बार ले नहीं पाते हैं। लेकिन आप चाहें तो उसको डाइल्यूट करके दे सकते हैं, यानी पानी आप ज़्यादा डाल दीजिए इस काढ़े में, तो बच्चे ले सकते हैं। साथ एक और चीज़ मैं आपको एंड में बताऊँगी, जो कि इसको बहुत ही आसान कर देगी पीने में। तो ये काढ़ा हमारा बनके उबलना थोड़ा थोड़ा शुरू हो गया है। इसको आधा होने तक हम पकने देंगे। तो आप देख सकते हैं फ्रेंड्स, इसको पकते हुए लगभग 3-4 मिनट हो गए हैं। धीमी आंच पर ही मैंने इसको पकाया, और आप देख सकते हैं इसकी रंगत बिल्कुल बदल गई है, क्योंकि इन सब चीज़ों का असर इसमें आ रहा है। अभी हमें इसको थोड़ा सा और पकाना है, जब तक कि हाफ ना हो जाए तब तक आप इसको पकते रहने दीजिए। तो ये देखिए फ्रेंड्स, हमारा काढ़ा जो है लगभग बन के तैयार है। लगभग मैंने इसलिए कहा क्योंकि अभी एक चीज़ है जो हमें इसमें अभी और डाली है फ्रेंड्स। मैंने इसमें अदरक डाली है, काली मिर्च डाली है, जो बहुत ही तीखे जो उनका स्वाद होता है, तो उसको तीखापन को कम करने के लिए, साथ ही इसको गुणों को बढ़ाने के लिए फ्रेंड्स मैं इसमें ये डालूंगी। ये है फ्रेंड्स बताशे, बहुत आसानी से आपको किसी भी किराना स्टोर पे मिल जाएंगे। ये मैंने अपने टेस्ट के हिसाब से आप डाल लीजिए, इतने सफिशिएंट होते हैं 1 कप के लिए। तो इसको बस ये घुल जाए उतना ही आपको इसको अब पकाना है। फ्रेंड्स, ये पक जाएगा, इसको छानना है। हम उस छानने के बाद मैं आपको बताऊंगी कि कैसे इसका सेवन करना है और किस टाइम पर आप इसको लेंगे तो बेस्ट रिजल्ट्स आपको इसके मिलेंगे। और साथ ही साथ किस उम्र तक के बच्चों को आप ये आसानी से दे सकते हैं। तो ये देखिए, हमारे जो हमने बताशे डाले थे वो भी अब बिल्कुल घुल चुके हैं। तो हमारा काढ़ा बन के बिल्कुल तैयार है। तो ये हमारा काढ़ा बनके तैयार हो गया है फ्रेंड्स। इसको आपको लेना कब है, ये सबसे ज़्यादा ज़रूरी है। इसको फ्रेंड्स आप मोस्टली रात में लीजिए। सबसे ज़्यादा बेनिफिट आप इसका उसी टाइम पे ले जाएंगे जब आप सोने लगे, उस टाइम पर इसको गरम गरम आप लीजिए, सिप सिप करके लीजिए, कोई दिक्कत वाली बात नहीं है। उसके बाद आप अपने शरीर को ढककर अच्छी तरह से और सो जाएं। ये फ्रेंड्स इतना इफेक्टिव है, आपके अगर नाक बह रही है, आपको ज़ुकाम है, खांसी की दिक्कत है,
आपको सुबह उठकर आपको एकदम से लगेगा कि इसमें आपको जादुई असर सा लगा है। बहुत ही जल्दी ये असर करता है। एक बार भी अगर आप इसको लेंगे तो भी ये आपके लिए बहुत ही बेनिफिशियल साबित होगा। बच्चों को अगर देना चाहते हैं, बहुत छोटे बेबीज़ हैं, तो मैं कहूँगी कि 1 साल से कम के बच्चों को आप ना दीजिए, क्योंकि ये तीखा होता है। अदरवाइज़ ऐसी कोई दिक्कत नहीं है। तो 1 साल के ऊपर के बच्चे को भी थोड़ी सी क्वांटिटी आप दीजिए। उनको जब आप सुलाने लगें उस टाइम ये दीजिए और उसके बाद उनको ढककर सुला दीजिए। बहुत ही असरकारक, बहुत ही कारगर ये काढ़ा है। इसको अगर आपको कोई भी प्रॉब्लम आ रही है तो ज़रूर ट्राई कीजिएगा। थैंक्स फॉर वॉचिंग। धन्यवाद।